नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि मुर्गा किस तरह से बनता है। तो अलग अलग मुर्गा आप लोग के सामने दिखा रहे हैं। देखिए किस तरह से नया नया आवाज़ निकालता है मुर्गा और आपस में बुलाते हैं एक दूसरे को। तो अगर यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लग रहा है तो हमारा चैनल का टारगेट है 1K सब्सक्राइबर। तो प्लीज़ आप लोग 1K सब्सक्राइबर कंप्लीट करवाएं हमारे चैनल पर। और देखिए किस प्रकार से मुर्गा अपना आवाज़ निकालते हैं। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें चैनल को। और मुर्गा का आवाज़ अगर आप लोगों को अच्छा लग रहा है तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें। हमारे इस चैनल पर आप लोग नए हैं तो पूरा वीडियो को देखें और शेयर करें। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट ज़रूर करें प्लीज़। देखिए कितना मधुर आवाज़ निकाल रहा है। तो आप लोग ज़रूर सब्सक्राइब करें, फटाफट सब्सक्राइब कर लें चैनल को और इस वीडियो को आगे शेयर करें, कमेंट ज़रूर करें। हमें पता है आप लोग पहली बार हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं यूट्यूब चैनल पर। तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, क्योंकि मुझे 1000 सब्सक्राइबर की ज़रूरत है। तो प्लीज़ आप लोग 1000 सब्सक्राइब हमारे चैनल पर कंप्लीट करें और मुर्गा का आवाज़ ज़रूर सुने। देखिए कितना बढ़िया साउंड निकालता है। यह मुर्गा बहुत ही सुंदर दिखने में भी लग रहा है, अलग अलग प्रकार का मुर्गा है। तो प्लीज़ हमारे कैट साउंड इफ़ेक्ट चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमारा चैनल का नाम है कैट स्टूडियो इफ़ेक्ट। तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों देखिए कितना सुंदर मुर्गा है यह। तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें।